की वीडियो के कमेंट पढ़ के तो मैं ही हंसने लगी। कोई बोल रहा है शादी हो रही है क्या, कोई बोल रहा है मेहंदी, जिसको पता नहीं मैं एक मेहंदी। और आज तुम लोग मेरे हाथ में देख रहे हो। मेरी जिंदगी में मुझे नहीं पता मैं क्या करूँ, बट तुम लोग के कमेंट पढ़ के मुझे लगता है मैं सही जगह बना रही थी। रक्षाबंधन सेलिब्रेट करते हुए राखी, जो चॉकलेट मेरे पास थी उसमें भी बादाम भरे हुए थे। पहले मुझे चॉकलेट की सर्जरी, जो किस्मत चाहे इम्तिहान ले, हम भी जीत पाए। मुझे पता है तुम लोग तो ये बनाने की सोच रहे हो, तो ऐसा बनेगा। मैं उनसे जितना प्यार करती हूँ उतना एफर्ट्स मैंने उसमें, लेकिन लगता है थोड़ा प्यार ज्यादा ही डाल दिया। राखी का शेप भी पहले मैंने राखी खुद पहन कर देखी, उसके बाद मैंने इन लोगों को बताया ताकि इन लोगों के सामने ही ना हो। राखी बांधी चुके हैं, अब तुम लोग बताना तुम्हारे भाई ने तुम्हें गिफ्ट में क्या दिया। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज।